Okay, guys, can we all welcome Shreyansh and Rishi from Calcutta? Everybody, can we? Welcome, Shreyansh. Hey, Rishi. Hi, Shreyansh. Welcome. Welcome, sir. Welcome. Welcome. Hi, welcome. Welcome. Very nice. Hey, guys, how are you? Rishi, so glad to be here. Rishi and Shreyansh, can you share what has been your experience? And आपका पहले तो आप काम क्या करते हो? What is the nature of work that you have? And what has been your experience or how is life going now? You know, after you have implemented the systems, etc. So आप ही शुरू करो जी, बताओ. आप अनम्यूट कर लो एक बार. श्रेयांश, ऋषि, श्रेयांश आप अनम्यूट कर लो. आई थिंक वो वहां से आपके यहाँ से म्यूट हो गया था. हाँ जी बताओ. सो ऋषि, यू वांट टू स्टार्ट? ऋषि आप भी अनम्यूट कर लो. हाँ, गो इट. ओके, हाय फ्रेंड्स, दिस इज श्रेयांश जैन. विद मी माय यंग ब्रदर ऋषि इज देयर, माय यंगर ब्रदर. वी आर फ्रॉम कैलकटा एंड वी आर प्राइमरली अ रियल एस्टेट डेवलपर हैविंग इंटरेस्ट ऑल्सो इन हॉस्पिटैलिटी. वी ओन हॉलिडे इन here in Calcutta and are also coming up with other few projects in hotel like Dusit, and we are very soon launching our own hotel brand also, and we have a very aggressive planning for that. So yes, with sir, our journey began about 2 years back. We were there in 2019 batch, and it was a physical class that time. Of course, we used to fly to Delhi every Tuesday morning, and we used to be there for the entire day. Bahut matlab Rishi, shuru mein to aap batao na, aapne kya kiya tha, aapka kaam kya tha? Rishi sir, dekhiye, I'll just tell you. I was the one who attended sir's 4-day workshop. एंड 4-day वर्कशॉप करने के बाद में आई वॉज एब्सोल्युटली किक्ड कि मेरे को तो फुल कोर्स 8 months वाला जो है वो करना ही है. एंड भैया ने 14 years till that time, that was 13th or 14th year till which time he had not attended a class. तो he was very convinced कि तुमको जो चोचलाबाजी करना है करो. I am not going to attend any workshop in Delhi and going every week to Delhi. Are you absolutely crazy? तो सर ने एक मंत्र दिया कि केवल ये बोलो कि भाई 4 क्लास तुम मेरे साथ, अपने लाइफ का 4 दिन तुम मेरे को देगा क्या. तो ये मंत्र मैंने भैया को फूका. 4 क्लास के लिए भैया को कन्विंस किया. 3rd-4th क्लास तक तो सर ही कन्विंस कर लिए, मेरे को तो कुछ करने का रिक्वायरमेंट पड़ा नहीं. वहां से हमारा 8 months का जर्नी स्टार्ट हुआ. और वो 8 months का जर्नी जो उस समय स्टार्ट हुआ था वो देखिए आज तक तो खत्म हुआ नहीं है. चिल्ड लाइफ हमारा, जो पहले ऑफिस आना ऑफिस जाना ही एक स्ट्रेस का काम रहता था, अभी कोविड आया कोविड गया, रियल एस्टेट ऊंचा हुआ रियल एस्टेट नीचा हुआ, सिचुएशन एकदम चिल्ड था. बाय द वे, आर होटल वाज नॉट शट डाउन ड्यूरिंग कोविड फॉर 1 डे ऑल्सो. इंडिया में 20% ऑक्यूपेंसी 25% ऑक्यूपेंसी चलता था, हमारे होटल में 70-75% ऑक्यूपेंसी चलता था. मतलब इट वाज नॉट एज इफ कि हम लोग बहुत बड़ा कोई जीनियस वाला काम कर रहे थे. हम लोग वी वर एफिशिएंट इन रनिंग आवर होटल, बट आई वुड लाइक टू से कि कहीं हमारा मैनिफेस्टेशन कहीं हमारा मेहर काम किया. एंड Our hotel in 2020-21 India's most successful property, and it is our first hotel. ऐसा नहीं है कि कोई we are veterans in the industry. In the past 8 months, in the past I would say almost 2 years, we have only moved from strength to strength. And thing has been, you know, more than anything else, there has been a lot of stress reduction that has happened. वो mental झमेला जो था, mental जो हम लोग छोटी छोटी चीज के पीछे डंडा लेके बैठे रहते थे अपनी ही बिजनेस की, वी वर लाइक चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर्स, चीफ चौकीदार ऑफ द कंपनी, वो सारी चीजें हमारी खत्म हो गई. एंड या आई मीन थिंग्स हैव बीन गुड नाउ दैट
now that bhaiya started attending 8 months with us, 8 months to fir hamara acha group bhi ban gaya. We had a nice batch. We still, the people who are in Calcutta in the BMP batch 19, we help each other out. We meet regularly. Things are good. Very nice. So, yeah. Shreyansh, how was your journey? Because aap bahut jab aaye the, toh, I remember aap na bahut, mere khayal se thode se, bahut toh nahin, but aapko toh ye tha ke, अरे सर बोल दीजिए, जिद्दी था क्या ज्ञान लेंगे, सर, बहुत बहुत लेंगे बहुत बहुत सर, थोड़ा नहीं बहुत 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 रेजिस्टेंस था सर. तो अब एक्चुअल में ये था, व्हेन ऋषि फोर्स्ड मी इनटू दिस कोर्स एंड आई वाज वेरी एडमेंट, मतलब कि आई डोंट माने आई हैड ऑलरेडी बीन इनटू बिजनेस फ्रॉम लास्ट what, maybe 17 years. And, 17 saal, builder, wo bhi builder, jiski builder. Jiski toh badhiya hoti hai. 2002-2003, I started the journey in real estate. And wo 2002-2003 se, matlab, aisa tha na, ke real estate mein, even Amazon mein price real estate ka bada tha. It wasn't a great show which you were putting on. It was the entire in the entire world real estate the prices were supposed to go up. तो वो गया, मतलब अब जो आदमी उस river में था या उस boat में था, everyone did well. I mean, it's a common theory. Every real estate developer or most of the people following the economy would know. ये 2008 की बात है. लेकिन क्या? ये 2003-4 की बात है, right? अच्छा. तो उस समय तक तो मैं, मतलब जब ऋषि मेरे को सर से मिलाया था, तो मैंने ऐसा था कि अरे हम तो मैंने सब चीज ही, मैंने व्हाटएवर आई एम डूइंग इज राइट. एंड सैडली क्या हुआ था, वो 2003 में रियल एस्टेट में मेरा मैंने करियर या बिजनेस फर्स्ट स्टार्ट किया था मैं, तो वो सिर्फ मैंने ग्रीन साइड ऑफ द लॉन जो बोलते ना, सिर्फ हरा हरा ही देखा था. तो मतलब मल्टीपल प्रोजेक्ट्स भी कर रहे थे, गलत कर रहे थे, सही कर रहे थे, कुछ भी कर रहे थे, वो माल बिक रहा था, मिस्टेक्स वर बीइंग ब्लेस्ड. कोई प्रोजेक्ट डिले हो गया 2004 में, 5 में मैंने लॉन्च करना था, लॉन्च करते करते 2006 हो गया, 7 हो गया, वो प्राइस जो है अपने आप 3 गुना हो गया. तो मैंने वैसा एटमोसफेयर में काम किया था. Then came to, what was your situation when you came? Yeah, what was your situation as far as work is concerned when you joined the program? Yeah, that is what I'm coming to, sir. 2014, all real estate developers got a reality check. Ki matlab ab to competition mein aana hai, mane 10 developer hai, ek flat bechna hai, ek flat bikna hai, and that is when stress came into picture. 2013-14, I still remember. प्रोजेक्ट्स माने फ्लैट बिक नहीं रहे हैं, प्रोजेक्ट्स मल्टीपल प्रोजेक्ट्स, 6-6, 7-7 प्रोजेक्ट, 8-8 प्रोजेक्ट चल रहा है, मतलब द सेल्स जो है, कैश फ्लो तो छोड़ो, तो सेल्स जो है वो प्रोबेबली कंस्ट्रक्शन कॉस्ट, जो मंथली कंस्ट्रक्शन कॉस्ट से 1/20th हुआ है या 25% हुआ है. एंड दैट इज द टाइम व्हेन मोस्ट ऑफ द रियल एस्टेट डेवलपर्स इंक्लूडिंग मी did not know the way out, ki kaise hoga, kya hoga. I complete stress. Ye chhod do wahan par, isme kuch nahi karna hai, ye papa ka table. So naturally like the industry went for a turmoil, to thoda sa tension hone lag gaya, mane projects were not getting completed in time, irritation was coming in. जो टीम बहुत अच्छा लगता था, अचानक से वो टीम यूजलेस लगने लग गए. तो जो मैंने प्रोजेक्ट मैनेजर्स थे एंड मैंने वो सब मैंने लिटरली मैंने सिक्योरिटी का काम उनसे करवाने लग गया कि भैया इतना महंगा आदमी है वो, तुम फालतू है, तुम वहीं पर बैठ के सीमेंट का बैग गिनो. मैंने कंप्लीट थिंग. एंड देन we got introduced to Rahul sir, and wahan par samajh mein aaya that where were the things which we were going wrong, where we were going wrong. Systems bol ke kuch the hi nahi, kyunki everything came very randomly.
मैंने बिल्डिंग बिल्डिंग जब बनाना चालू किया था 2003 या 2004 में, उसके पहले पेंट क्या होता है या पेंट में स्ट्रोक सीधा लेना पड़ता है कि पहले राइट लेता है ब्रश, हो सकता है कोई नॉलेज नहीं था. सो इट जस्ट हैपेंड. मैंने वी वर नॉट ट्रेन्ड टू बी अ डेवलपर, नॉर माय फैमिली बिजनेस वाज ऑफ अ डेवलपर. रादर नो वन रियली न्यू हाउ द प्रोसेस इज देयर. सो देयर वाज नो प्रोसेस एज सच विच वाज देयर इन प्लेस, जहां पर कि आई एम कमिंग एंड पुटिंग इन. सो आफ्टर एज ऋषि मेंशन्ड कि वहां पर हम लोग जब क्लास में जाते थे तो देयर वर लॉट ऑफ अदर रियल एस्टेट डेवलपर्स, उनसे समझता. सर इंट्रोड्यूस्ड अस टू पीएमएस एंड कैसे. तो पहले आपका जब आपने कोर्स ज्वाइन किया था तो उस समय आपको क्या चैलेंजेस होते थे लाइफ में, बिजनेस चैलेंजेस? तो ऐसा था कि प्रोजेक्ट्स टाइम पे नहीं थे. कॉस्ट माने इन टर्म्स ऑफ मार्केटिंग कॉस्ट वर वे टू ओवर. एड्स का कॉस्ट जो जाता था या जो लीड जनरेशन का जो कॉस्ट होता था वो सब वो माने वर स्काई रॉकेटिंग. कन्वर्जन क्या होता है, डेटा क्या होता है, मतलब वो ऐसा होता था ना सर कि साइट में मैं जाता था, वहां पर क्या है कि वो 8-9 आदमी का टीम खड़ा रहता था एक एक साइट में कि बॉस आज बॉस आ रहा है, वो आएगा आधा घंटा इधर उधर घूमेगा, हम लोग को ये क्वेश्चन सेट क्वेश्चन है सर का, ये सेट क्वेश्चन वो पूछेंगे, ये सेट क्वेश्चन का ये सेट जवाब देंगे, ना ही कोई नोटिंग होना है, ना ही कोई प्लान होना है, ना ही कोई शेड्यूल दिखाना है, और मतलब आधा घंटा पौन घंटा थोड़ा सा वहां पर रामायण बोल दो या कथा बोल दो जो वो चलेगा, उसके बाद वापस 15 दिन जो है छुट्टी होगा. ओके हाय मनीष. सो इट वाज अ रियल सैड सिचुएशन. मतलब एक ही चीज बार बार जाके साइट में बोलता रहता था. अब वो कभी इंजीनियर का मूड किया गया, ठीक है 10 बार बाबू बोल दिए हैं, अब यार ये 10 काम में 2 काम कर दो, बाकी 8 काम तो नहीं भी हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है. अच्छा जब साइट में जाता है एक ही चीज को दूसरी बार भी मीटिंग में वही बोल रहा हूँ, उसके बाद 6ठा मीटिंग में भी वही बोल रहा हूँ, 10वां मीटिंग में भी वही बोल रहा हूँ. काम की कोई ट्रैकिंग नहीं थी. सो मैंने आई वुड नॉट से एकदम नहीं था, क्योंकि उस समय तक भी हम लोग 40-50 लाख स्क्वायर फीट तो डिलीवर कर चुके थे. बट मतलब बट मैंने जो काम आज एक साल में होना चाहिए था वो काम सर 3 साल में लग रहा, 3 साल में हो रहा था, 4 साल में हो रहा था. वो एक एक इरिटेशन जो होता है सर, वो एक इरिटेशन आ गई थी. एंड मतलब इट वॉज इन दैट ब्रिंक और रादर आई वुड से दैट आई वॉज तो श्योर दैट आई वॉन्ट टू डाइवर्सिफाइड, आई वॉन्ट टू मूव अवे फ्रॉम रियल एस्टेट बिजनेस, आई डोंट वॉन्ट टू बी देयर इन रियल एस्टेट बिजनेस. द बिजनेस विच आई बीन डूइंग फ्रॉम लास्ट वॉट 15-16 years एंड प्रोबेबली द ओनली थिंग आई न्यू वॉज रियल एस्टेट, हाउ टू बिल्ड राइट, हाउ टू मार्केट राइट. बट एट दैट पर्टिकुलर जंक्चर इन 2018 मैंने वो एक फीलिंग आ गया था कि बॉस बहुत हो गया यार, अब और नहीं करेंगे, वी लुक एट सम अदर वर्क. तो जब अब इससे ज्यादा क्या खराब था वो तो याद भी नहीं करना है, छोड़िए ना सर. चलो ठीक है, अब उसके बाद क्या हुआ देन, व्हाट आर हाउ इज इट गोइंग नाउ? सो सर थिंग्स हैव रियली स्मूथेंड अप. एवरीथिंग एज आई हैड शोन यू बिफोर दैट माने एवरीथिंग इज नाउ ऑन ट्रैक. एज अ मैटर ऑफ फैक्ट वी हैव नॉट रियली फेल्ट दैट देयर वाज एवर अ लॉकडाउन इन द कंट्री. वी वर कंप्लीटली रेडी. एंड एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ड्यूरिंग द लॉकडाउन एंड टिल टुडे माय कंस्ट्रक्शन स्पीड हैज गॉन एटलीस्ट 6 to 7 times मोर than what it used to be. I really don't have to look at the site. I really don't have to go to the site. Everything is there on the PMS schedule. And people, अब तो ऐसा है कि सर वो आदमी लोग ही जो है मैंने मेरे जो टेक्निकल ये हैं वही मैंने वो शेड्यूल मेरे को बोलता है सर आप देख लीजिए शेड्यूल ठीक है तो बाकी हम देख लेंगे. So now you are saying that your speed of construction has gone up or speed of operations has gone up by 6 to 7 times.
आई मीन वी कैलकुलेट इट इन द फैशन कि कितना कितना हम लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं पर मंथ, मान इन टर्म्स ऑफ स्क्वायर फीट. सो आई क्लियरली रिमेम्बर ऋषि टेलिंग मी इन 2018 और वी हैड अ बैड आर्ग्यूमेंट. मैंने वही होता है, उस समय ऋषि सेल्स देख रहा था, मैं एग्जीक्यूशन देखता था, एंड इट वॉज अ काइंड ऑफ मैंने वो एक ये था कि तुम्हारे कारण माल नहीं बिक रहा है बिकॉज यू आर नॉट मार्केटिंग इट वेल, और ऋषि का ये था कि कंस्ट्रक्शन ही नहीं हो रहा है तो माल बिकेगा कैसे, पीपल विल नॉट हैव दैट कॉन्फिडेंस, यू नो. उस तरह का एक सिचुएशन आ गया था जहां पर कि मतलब इट वॉज अ ब्लेम गेम ऑल ओवर. एग्जीक्यूशन टीम यूज टू पुट प्रेशर ऑन marketing team used to put their arguments on construction team that yaar jao pehle building banana seekho uske baad marketing ka baat karna. It was that kind of a situation and I clearly remember Rishi took out the figure and had mentioned me ki bhaiya 2018 we did a casting of about what mane total construction of about maybe 3 lakh square feet or something और प्रॉब्ली लिटिल लेस देन दैट. पूरा साल में काम करके 3 लाख स्क्वायर फीट का काम हुआ था, मैंने कंस्ट्रक्शन हुआ था. आज का मैंने अबाउट 10 डेज बैक वी वर रिव्यूइंग लास्ट ईयर वी हैड ऑलरेडी कंप्लीटेड अबाउट 23 लाख स्क्वायर फीट प्रोजेक्ट डिलीवर्ड, मैंने ओनली 2020 जहां पर तीन महीना वॉज कंप्लीट लॉकडाउन. वाओ, वेरी नाइस. सो मैंने उसी बेस में अगर मैं करूं और अभी इस बार तो मतलब वी आर अडॉप्टेड टू लॉट ऑफ अदर टेक्नोलॉजीज जहां पर कि नेचुरली वो टेक्नोलॉजी का सपोर्ट से भी काम बढ़ रहा है. बट अब तो वैसा है कि सर मतलब प्रोग्राम बना दो, प्रोग्राम हो ही जाएगा. मतलब वो मेरे खुद में भी वो फीलिंग आ गया कि हाँ मतलब प्रोग्राम अगर मैं बना लिया हूं तो वो माने दैट इज डन, पेपर में बना लो वो एग्जीक्यूट हो जाएगा. वेरी नाइस. एज अ मैटर ऑफ फैक्ट सर कई मेरे फ्रेंड्स मतलब क्रेडाई के यंग मैंने यूथ विंग के मोस्ट मैंने दे आर डूइंग योर 8 मंथ्स थिंग सोहेल एंड सराफ शुगम ग्रुप एंड देन देयर इज समवन एल्स आल्सो. तो माने दे वर आल्सो टेलिंग मी कि माने दे आर रियली लुकिंग एट थिंग्स डिफरेंटली. एक्चुअल में गाइस द फैक्ट इज जो सर आप लोग को ये जो कोर्स दिखाएंगे या जो कोर्स बताएंगे इसमें आई वुड से 80-20 अगर मुझे करना होगा. आई एम श्योर सर 80-20 तो कांसेप्ट मालूम है अभी करवाना है. हां तो 80-20 में if I actually have to tell you is you will start looking at data rather than actually माने what I picked up I would say कि मैंने all everything का सारा चीज का reports इतना minutely और detail में बन गया कि मतलब now sitting in my chair I know exactly मेरे कौन से site में क्या काम हो रहा है, कहाँ problem आ रहा है, कितना दिन का delay है या कितने दिन का डिले चल रहा है या कौन सा साइड अहेड है, कहां पर लेबर इश्यू आ रही है. माने ऑल इन अ सिंगल शीट हैज बीन एबल माने वी आर एबल टू लुक एट इट एंड सी द आइडिया इज एज सर ऑलवेज हैड सेड कि वॉट एवर वी आर गोइंग टू माने द डेटा विच वी गोइंग टू लुक एट विल इम्प्रूव. सो यस सर आपका एक फिक्स डायलॉग था व्हाटएवर विल बी मॉनिटर्ड व्हाटएवर गेट्स मेजर्ड विल इंप्रूव. हां राइट. सो थिंग्स आर मेजर्ड विल इंप्रूव. थिंग्स गेट मेजर्ड एंड थिंग्स गेट इंप्रूव्ड. सो यस इन टर्म्स ऑफ एग्जीक्यूशन थिंग्स हैव गॉन वेरी वेल. Overall, real estate has improved, but we have been experiencing very good sales because of certain strategies which we had placed. जहाँ पर मैंने lot of marketing challenges had were there. So
even in during lockdown, I clearly remember we have been experiencing almost Li-Fi sales. And Rishi, if you can just continue, please. I'll just take a minute. So basic point, friends, ये है कि अभी सर आपको जो जो चीज बोलेंगे उसमें बहुत सारे आपको स्ट्रेंज बात लगेगा. मेरा आई वॉज वेरी क्लियर कि अगर भैया नहीं जाएंगे तो एवरी रिफॉर्म दैट सर विल सजेस्ट वो ब्लॉक हो जाएगा. एंड आप चाहे ट्रेडिंग में हो, चाहे रिटेल में हो, चाहे मेडिकल लाइन में हो, चाहे कोई और लाइन में हो, इट डज नॉट मेक एनी डिफरेंस. हिज टीचिंग्स आर वैलिड टू ऑल सेक्टर्स. आई मीन हमारे बैच में भी इनफ हर टाइप के लोग थे. तो आपका हाँ सर, और आपका और क्या क्या आपने इम्प्लीमेंट किया, उसका क्या रिजल्ट्स निकले सर? तो हम लोगों ने तो अभी जो प्रोजेक्ट्स हैं वो ऑन टाइम है, कैसे हैं, क्या है? एब्सोल्युटली ऑन टाइम है सर, एंड एकदम आग लगा के काम होता है. और हमारा पर्सनल नंबर ऑफ आवर्स जो है वो बिजनेस में मतलब 50% हो गया है. चार इच्छा तो और करने का है, बट भाई जित इंक्रीमेंटल प्रायोरिटी वाइज जाता है. बेसिकली पहले पूरा का पूरा ऑपरेशंस, पूरा का पूरा कलेक्शंस, पूरा का पूरा सेल्स सब सर हम लोग अपने कंधे पे लेके ऐसे चलते थे एकदम हनुमान स्टाइल. और अब क्या है कि अब हम लोग क्या है कि 10-12 डेटा की 10-12 स्कोर्स को देखते हैं. जब तक वो चल रहा है तब तक ठीक है, लोगों को फिर भी देखिए बोलना तो पड़ता ही है, इम्प्रूव करो, ये करो, वो करो, बट कहीं पे आग नहीं लगा हुआ है. कहीं पे क्या है कि हमारे को फायर फाइटिंग करने नहीं जाना होता. हम लोग जानते हैं कि ये चीज डोल रहा है, इंडिकेटर्स अपने आप मिलने लग जाते हैं कि इस चीज में थोड़ा ध्यान दो, ये चीज गड़बड़ा रहा है, ये यहाँ पे लीड्स ज्यादा आ रहा है लेकिन कन्वर्जन्स कम हो रहा है, यहाँ पर आउटस्टैंडिंग बढ़ रहा है लेकिन कलेक्शंस कम हो रहा है. ये अर्ली इंडिकेटर्स मिल जाता है तो प्रॉब्लम क्या है, बड़ा होने से पहले हम लोग समझ पाते हैं कि इस पे ध्यान दो. आप लोग दोनों के दोनों ना आप बात लैंग्वेज ही बदल गई है. आप लोग में ऐसा लगता है नहीं बिल्डर हो आप, लीड्स कन्वर्जन ये सब पे घुस गए हो, पूरा सेल्स में काम कर रहे हो आप लोग. ऑपरेशंस की तो बात ही नहीं कर रहे, इन्वेंटरी क्या कम हुआ, कितना हुआ, लेबर की प्रॉब्लम, ये वो. पहले ये था कि पहले ये नहीं था? बहुत सारा था सर, पर क्या है कि अभी क्या है, लास्ट 6 मंथ से हमारा पूरा ध्यान सेल्स मार्केटिंग ये वो ये सब में रहने लग गया. अब हम पूछते ही नहीं है कि साइट में कितना लेबर आया हुआ है. पहले तो इतना टेंशन रहता था इस बात का, अरे लेबर नहीं आया, कॉन्ट्रैक्टर को खुद भी फोन भैया कर रहे हैं, भैया स्वयं फोन कर रहे हैं, इसलिए कॉन्ट्रैक्टर बोलता था कि ठीक है सर मैं आदमी बढ़ाता हूँ. 2 दिन आदमी बढ़ता था, 2 दिन के बाद अपने आप आदमी कम हो जाता था. ये सब सारा चीज से अब परे हो गए. श्रेयांश आपका पहले ऑपरेशंस में, अब पहले ऑपरेशंस में कितना टाइम लगता है, अब कितना लगता है? सर पहले तो कम से कम माने वी यूज टू लुक एट लुक आई पर्सनली यूज टू गेट इंगेज साइट में एटलीस्ट वीक में 2-3 बार तो होता ही था. और पूरा ऑपरेशन संभालने में कितना टाइम लगता था पहले, अब कितना टाइम लगता? सर पहले आई वाज ओनली लुकिंग एट एग्जीक्यूशंस, ऋषि वाज लुकिंग एट मार्केटिंग, एंड प्रोबेबली अब साइट if I don't even go to site it won't really matter. मतलब everything is everything is there. अब साइट कितनी देर में जाते हो सर? नहीं जाता है. 5 से 6 महीना में एक साइट पर ले जाते. 5 से 6 महीने में एक साइट में जाते और काम सही चल रहा है? So as I said sir, we had completed last year, we had handed over 2 projects of about 7 lakhs 8 lakhs square feet each. Okay, Parleen आप कुछ पूछ रहे हो? हाँ जी, 7.5-8 lakh और वो सारा का सारा on time delivery हुआ? Yes sir. और आपकी involvement, आपको involvement करने की जरूरत नहीं होती? Sir वो है सर, अब तो सिस्टम्स आर देयर इन द राइट प्लेस, पीपल हैव आल्सो अंडरस्टूड वो सब जो इंप्लीमेंट होना था वो सारा इंप्लीमेंट हो गया. सो और प्रॉफिट्स और ये कितना प्रैक्टिकली, अब क्या है कि अब सर वो शेड्यूल मॉनिटरिंग, एक जो मैंने बोला ना वो पीएमएस मॉनिटरिंग करना पड़ता है, वो खुद ही हेल्प टिकट्स रिलीज हो जाता है,
वो आदमी को मालूम है हेल्प टिकट का ऊपर में जो प्रॉब्लम सॉल्वर है उसको कितने दिन में सॉल्व करना है, नहीं सॉल्व होगा तो उसके ऊपर में जो प्रोजेक्ट हेड है माने प्रोजेक्ट हेड का इन्वॉल्वमेंट आ जाता है, ऑन द 9th डे थिंग्स विल एलिवेट टू मी, तो दैट इज वेयर द प्रॉब्लम वुड कम इन। अल्टीमेटली वो एवरीवन हैज अ स्कोरिंग सिस्टम जहां पर कि उन लोगों का स्कोर इज डायरेक्टली लिंक्ड टू देयर अप्रेजल्स, तो नो वन वुड वांट टू गेट इनटू दैट सिस्टम कि मेरे को नेगेटिव मार्किंग मिल गया और मतलब मैं पूरा 9 महीना तो काम या 10 महीना तो काम किया एंड मतलब आई हैव बीन स्कोरिंग ब्राउनिंग पॉइंट्स एंड देन सडनली बिकॉज ऑफ सम स्टूपिड इश्यूज और सम अदर पर्सन रिलेटेड टू नॉट रिलेटेड डायरेक्टली टू हिम वो माने इफेक्ट होता है उसका ओवरऑल ईयरली अप्रेजल में। वेरी नाइस। तो वो अपने आप वो सेट है कि वो माने वो खुद ही ईएम हो जाता है और उन लोग खुद ही प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं। मतलब मेरे यहाँ तक आने का बहुत अनटिल अनलेस कोई वो बाहर का थर्ड पार्टी प्रॉब्लम नहीं है, थिंग्स डोंट जनरली कम टू मी। ओके। एंड अभी ये जो आपने ये रियलाइन किया सब कुछ किया, ये एग्जिस्टिंग स्टाफ से रियलाइन हो गया, कैसे हुआ? क्या सर? सर हमारे मतलब यहाँ पर एक सेइंग है कि आपका ही बोला हुआ है कि हमारे सारे स्टाफ जो हैं वो 24 कैरेट गोल्ड है। बस क्या है कि हम लोग घोड़े से गधे का काम कराते हैं और ऑपरेशनल काम के लिए बड़े बड़े हाथियों को यूज करते हैं। ऐसा नहीं है कि एकदम अचानक से सब कुछ टर्न अराउंड हो जाता है। इट इज अ स्लो एंड अ प्रोसेस, बट वंस द स्कोरिंग सिस्टम स्टार्ट्स फॉर एवरी स्टाफ, वंस वी पुट चेकलिस्ट एंड पीएमएस एफएमएस इन प्लेस, 80-85% ऑफ द प्रॉब्लम गेट्स सॉल्व्ड। आई मीन और प्रॉफिट्स का क्या हाल है? बस सर 2021 में हमने ऑलमोस्ट 30-35% डेट्स को राइट डाउन किया है एंड इंटरेस्ट रेट रिडक्शन 30-35% तक किया है सर। रिडक्शन डेट का कितना होगा? मतलब कोई हम सर हेविली इनडेटेड तो कभी भी नहीं थे, एज पर आर ऑपरेशंस हमारा कोई 150-200 करोड़ रुपया का डेट रहता था, 150-150 करोड़ का रहता था, अभी 100 से नीचे चला गया है अप्रोक्सीमेटली। एंड इसकी चिंता नहीं करने पड़ती थी सर। एक सर जो चीज हैज बिकम वेरी वेरी गुड फॉर अस इज की एक रिजर्व फंड या जो सर फंड का क्रिएट करते हैं, रिजर्व का बात करते हैं, उसका भी देखिएगा। हम लोगों ने 2 फंड्स बनाया, एक हमने बनाया इज्जत बचाओ फंड, एक हमने बनाया इंटरेस्ट बचाओ फंड। तो बहुत सिंपल बात था, इमरजेंसी पेमेंट्स के लिए हमने एक सेपरेट फंड बनाया है एंड लोन्स का और ये सब का रिपेमेंट के लिए इसके लिए हमने एक सेकेंड फंड बनाया एंड दैट हैज बीन वेरी गुड। प्राइमरली सर everything is very very planned now. Money, the problems which we are talking about which used to exist that is something which we don't remember these days. Matlab abhi kya hai ki wo problem yaad bhi nahi hai ki kahan par problem hua karta tha, kis tarah ka problem hua karta tha. In real estate we have always become a debt free now. So got it. So in real estate you're getting to be a debt-free company and मतलब आप लोग मेरे ख्याल से projects भी मतलब in the sense साल दो साल में कितने square feet का काम कर देते हो? Approximately माने if you look at it approximately 20-22 लाख square feet का काम चलता होगा, maybe little more per year. Okay. तो इतने का कर रहे हो और फिर भी आप अभी you're getting your company to be a debt-free company. और प्रॉफिट्स की ग्रोथ कितनी हुई होगी परसेंटेज में? सर प्रॉफिट इन रियल एस्टेट इज समथिंग व्हिच इज वेरी थिंग। मतलब अब आज सर जनवरी में सफारी सूट वाले आए थे। ऑपरेशन आई वुड रादर से हां जी सर जनवरी में ही सफारी सूट वाले आए थे, हम लोग इतना ओपनली बोलते नहीं है क्या प्रॉफिट्स आया नहीं आया। चलो ठीक है जी। ओके फेयर इनफ।
Sir, I wanted to put in my a couple of questions to Mr. Jain. Can I? Batao ji. Rishi is there, so I have to be somewhere. So sir, can I, with your permission, can yes, I take yes, a yes, leave? Please. Rishi is मैंने there. आपको ना ऐसे खींच के ले आया था मैं आपको so, definitely. बताओ जी कौन पूछ रहा है I'm sorry. Preen Chopra the side sir. I don't know why my video is not on. I've switched it on. It is. हाँ जी बताओ पर नहीं. Yeah, so Rishi ji, incidentally, maybe I am going through that same phase right now where I have to pull up the sites myself, get into the last details myself. So this question, obviously, Mr. Rahul Jain would have been a main contributor to this transition. But were some shades or some separate goalies given to you as construction to improve the construction mechanism or separate medicines to your company? Or these are the same formats which Rahul sir is suggesting in terms of all the cash flow systems or all the systems. What was the main key turning point which led you from there to here? Same. Dekhiye, see, I'll tell you, there is no industry or there is no company specific wo. Sir ne hamare ko principles, sir ne hamare ko pillars banaya tha. अब पेंट आप उसपे कुछ भी लगा लो इट डज नॉट रियली मेक अ डिफरेंस टू आंसर योर क्वेश्चन व्हाट चेंज्ड ड्रास्टिकली वाज कि हमारे हर साइट रिव्यू मीटिंग में हम पहले लास्ट वीक के डिस्कशंस को रेफर करते थे एक तो बिना मिनटेड हम लोग कोई मीटिंग नहीं करते और मीटिंग स्टार्ट होने से पहले लास्ट मीटिंग का मिनट्स को डिस्कस करते थे और अगर कोई बंदा लास्ट डे पे कोई बात बोला है और उसको सॉल्व करने का जिम्मेदारी दिया गया है और उसने वो प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया है तो यार फिर हम लोग सेम पॉइंट पे सेम डिस्कशन नहीं करेंगे हम लोग तो भैया मतलब हम लोग तो डंडा कर देंगे फॉर लैक ऑफ अ बेटर लैंग्वेज आई एम सॉरी बट हम लोग हाँ मतलब ये नहीं होगा कि बार बार हम लोग सेम पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं और अभी MIS का क्या सीन है PMS और MIS का सर एकदम सॉलिड सिस्टम है सर व्हाट यू वांट फ्रॉम द पर्सन यू पुट अ सिस्टम टू मेजर इट इट इज वेरी इजी फॉर अस मेजर मतलब आप क्या क्या मेजर कर रहे हो अब कलेक्शन कितना आपने कमिट किया था प्लान्ड कलेक्शन एक्चुअल कलेक्शन प्लान्ड सेल्स एक्चुअल सेल्स राइट पे हाँ प्लान्ड प्रोग्रेस एक्चुअल प्रोग्रेस प्लान्ड लेबर एक्चुअल लेबर planned matlab everything same to same rehta hai planned compliance finished actual compliance finished number of compliances on time matlab humne to legal mein accounts mein admin mein sab jagah par plan actual laga diya aur staff ka hamesha complaint rehta tha ki sales staff aur collection staff babu ke khas hai hum to second hand staff hain तो उसमें हमने सीधा बोल दिया कि भैया उनका स्कोर देखो आपका स्कोर देखो आपको तो मैं माल बेचने बोल भी नहीं रहा पर ये कंप्लायंस टाइम पे देखिए क्यों नहीं हुआ नहीं ऑपरेशंस में जैसे फॉर एग्जांपल लेबर नहीं आई मटेरियल नहीं है ऑपरेशंस हो गया पेंट नहीं हुआ पेंटर ने ये नहीं किया उसने ये नहीं किया हाँ, तो सर अगर आपको मंडे से आपके पास स्टाफ कम आना स्टार्ट होता है तो बाबू को जनरली 10 दिन या 12 दिन या 15 दिन बाद पता चलता है आज के डेट में सिस्टम है कि मंडे को अगर 30 लेबर आने का बात है या 300 लेबर आने का बात है और 280 आएगा तो इमीडिएटली पीसी का फोन स्टार्ट हो जाएगा कि भैया आपका 300 होना था 280 क्यों है जब 280 पे ही फोन आना स्टार्ट हो जाएगा तो 250 या 220 तक बात ही नहीं जाएगी पहले हमारे को खबर मिलता था कि लेबर कम आया है जब 300 लेबर 50 हो जाते थे 40 हो जाते थे या जब हम लोग इंजीनियर को डंडा करते थे कि भाई माल कंस्ट्रक्शन क्यों नहीं हो रहा तब वो बोलता था कि लेबर नहीं आया अब वैसा सिचुएशन नहीं है अब अगर प्लान और एक्चुअल में गैप अब आता आपको है, तो रोज आपको रोज मालूम होता है कितनी लेबर है साइट पे कितना माल है कौन सा काम हो रहा है कौन सा काम नहीं हो रहा रोज की रिपोर्ट आती है यस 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 कितने हमारे को कुछ नहीं करना पड़ता पीसी फोन कर करके स्टार्ट कर देती है कि भैया लेबर कैसे कम हो गया आपका आपका लेबर अगर कम हो जाएगा तो फिर तो कैसे चलेगा कितने डेप्थ तक आपको कितने डेप्थ तक इंफॉर्मेशन आती है एवरी साइट एवरी डिपार्टमेंट एवरी रूम मतलब
10 लेबर इन फ्लैट नंबर 6A, 20 लेबर इन फ्लैट नंबर 7B, एकदम वैसे टोटल। वो तो जब चेकलिस्ट में जितना डिटेल चाहेंगे उतना डिटेल मिलेगा सर। तो आपके पास ये सारा डेटा है कि भाई हर मतलब हर फ्लैट में कौन से कमरे में कितने लोग काम कर रहे हैं, किस पे काम कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं, और ये रोज का है? यस एब्सोल्युटली। और इतना ही नहीं है, यस यस, और बड़े इवेंट से पहले क्या काम रेडी होना चाहिए, ऑन द डे ऑफ द इवेंट क्या होना चाहिए। बड़ा इवेंट मतलब कास्टिंग, तो बड़े कास्टिंग से 7 दिन पहले क्या होना चाहिए, बड़े कास्टिंग वाले दिन क्या होना चाहिए, बड़े कास्टिंग हो जाने के बाद नेक्स्ट में क्या होना चाहिए, वो सारी चीजों का सेट है। और चेकलिस्ट लोग को फॉलो करना है, चेकलिस्ट फॉलो नहीं होगा तो पीसी पीछे लग जाएगी। पीसी क्या, क्या हुआ? पीसी क्या है? सर प्रोसेस कोऑर्डिनेटर। कितने की है? 8,000-8,500 रुपए की लड़की पूरा प्रोजेक्ट चलाती है सर। 8,500-8,500 की लड़की को दूसरे लोगों को लगा कि यही है जिसके वजह से ये बहुत आगे बढ़ गए हैं, और उसने किसी ने 15,000-16,000 में उसको तोड़ भी लिया, और तोड़ के वो दूसरे जगह पर काम कर गया। जाने के बाद उस लड़की को 15 दिन ने नौकरी से निकाल दिया, ये बोल के कि इसको तो कुछ आता ही नहीं। अरे ये तो पूरा सिस्टम होता है सर, शीट होता है, इंस्ट्रक्शंस होता है और पीसी होता है। आप ये कह रहे हो कि 8-10,000 रुपए की लड़की आपका प्रोजेक्ट चलाती है? पूरा पूरा फुल सर, मतलब बाय 70% काम वो हैंडल कर लेती है। आप क्या कह रहे हो, बातें समझाओ। 70% काम आपकी साइट का ये लड़की हैंडल कर रही है, हैंडल कर लेती है। और जहां पे इससे नहीं संभलता, फिर वो ये एक डायलॉग देती है कि ऋषि सर ने पूछा है कि ऋषि सर को आपने बोला था कि 15 तारीख को ये काम हो जाएगा, मैं ऋषि सर को क्या बोलूं कि कब तक काम होगा। तो जब 2 लाइन के सेंटेंस में 3 बार ऋषि सर का नाम होता है तो बंदा एटीट्यूड दिखा ही नहीं पाता। वेरी गुड। और ये लड़कियां यहाँ हेड ऑफिस बैठी रहती है, साइट पे जाने की कोई जरूरत नहीं? हाँ सर, नहीं नहीं कोई साइट, कोई डिपार्टमेंट, यहीं से बैठे बैठे आप अपने सारे प्रोजेक्ट्स कंट्रोल कर लेते हैं। हाँ हाँ बिल्कुल सर। भैया पहले हफ्ते में 3-4 दिन जाते थे, अब 5-6 महीने में एक बार जाते हैं। हम लोग साइट में जाते हैं, वही फीता काटने, कस्टमर को पहला चाबी हैंड ओवर करने, कोई बहुत बहुत अच्छा रूम का डिजाइन बना है तो वो देखने, मतलब सॉफ्ट काम के लिए जाते हैं, लड़ने झगड़ने नहीं जाते। कंट्रोल पूरा है? यस यस सर एब्सोल्युटली। भैया ने बताया नहीं सर, कल क्रेडाई का एक मीटिंग हुआ था, वो क्रेडाई के मीटिंग में किसी ने ये कमेंट दिया था कि मेरे को तो लगता है कि इनका मार्जिन लैंड में और फ्लैट में है ही नहीं, इनका मार्जिन कंस्ट्रक्शन कॉस्ट में। अभी बिल्डर लोग बोलते हैं कि माल का दाम बहुत बढ़ा हुआ है, ये बढ़ा हुआ है। सर आपने वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वाला बता दिया क्या? अभी कुछ नहीं बताया। दुनिया का सबसे घटिया चीज होता है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बचाना। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट अगर बचाओगे तो लाखों लाखों करोड़ों करोड़ों रुपया कैरिंग कॉस्ट में लग जाएगा। वेरी नाइस। तो वो हमारा एकदम फंडा है। अब मेरे को सिखाने दो, बाकी सब आप सिखा दोगे तो फिर मैं क्या सिखाऊंगा। ठीक है जी, गुड, वेरी नाइस, थैंक यू सो मच सर। वेरी नाइस जी, वेरी नाइस। सो थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस एट सच शॉर्ट नोटिस। थैंक्स ऋषि एंड थैंक्स चयांश, उसको थैंक यू बोल देना, मैं उसको ऐसे खींच के ले आया आज। एनी टाइम सर, एनी टाइम सर, एनी टाइम। थैंक यू सो मच। सो गाइस कैन वी ऑल थैंक ऋषि एंड थैंक यू ऋषि, थैंक यू, थैंक यू ऋषि सर, थैंक यू ऋषि, वेरी इंस्पायरिंग, थैंक यू ऋषि, थैंक यू मिस्टर ऋषि, वेल डन, वेल डन, थैंक्स ऋषि, थैंक यू, थैंक यू।